बिस्मिल माह परवरदगार का महीना है ये परवरदेगार जो है वो जरूरी नहीं कि वो किसी भी एयाम को अपने लिए मुख्त करता क्योंकि हर रोज़ खुदा ही का है हर एयाम अयामहि है हर जमीन खुदा की है पूरी कायन का एक, एक जर्रा उसका मालिक है, हो परवरदिगार खुद कहे कि ना कहे मगर सब उसी ही की मखलूक है लेकिन अगर जब वो ये कहे कि ये मेरा महीना है तो फिर यकीन उसमें कोई खास बात है हिकमत है इसलिए खुदा मुताल ने हमें भी हुक्म दिया अम्बिया नबी के जरिए आइमा के जरिए इस महीने में बहरहाल अपना ख्याल रखे अपना करें, करेंतफार करें रोज़ा रखें इबादत करें खुदा कुछ देना चाहता है खुदा अदा करना चाहता है और ये तखिलह का महीना है यानी अपने आप हाँ को साफ करो जो पूरा साल इंसान शिकलती होती है कोताही होती है अब आपके जहन में होगा कि वो तो मौलाना रमज़ान का महीना है रमजान के महीने में तो इंसान अपने आप हाँ को साफ कर रमजान का महीना जो है वो रजत और शाबान के समरात का महीना है जो रजत और शाबान में अपनी हिफाजत करता है उसे रमजान में नतीजा मिलता है रमजान इतना आसान नहीं है खुदा का मेहमान होना आसान है खुदा के मेहमान होने के लिए मेहनत करनी पड़ती है रोजे पहले से रखने पड़ते हैं ताकि खुदा को महसूस हो कि मैंने जो इसे वाजिब किए थे इन वाजिब के लिए वो मुस्तहब इश्क से रख रहा है वो वैसे ही है ना इंसान अगर पहले से तैयार हो तो वो रोजे तो वाजिब रमजान रोजे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से पूछा परवरदिगार ने मूसा मेरे लिए क्या है हजरत मूसा ने क्या कहा? तेरे लिए नमाज है इबादत है कहा नमाज मेरे लिए नहीं है नमाज तो तुम अपने लिए पढ़ो दे नमाज अपने लिए पढ़ोते तो अगर नमाज न पढ़े तो आदमी क्या है बेदीन है असल दीन नहीं है उसके पास। जो आदमी न सजदा ना करता हो, कैसे पता चलेगा वो किसकी करता है? तो नमाज तो वाजिब है तुम्हारे लिए तुम्हारी पका के लिए वाजिब है कहा बरत मैं रोजे रखता हूं रोजे जहनम की आग से बचाने का सिफर है शील्ड है ढाल है मेरे लिए क्या है क्या है हमारे पास बड़ा है अब यही है जाने मतलब ये सब हमारे अपने लिए है लिए। खुदा कुछ और देना चाहता था उसी सफर को तय करना है हमने कि भरल महाराज कब तो चंदन बागी रह गए और रिवायत में भी है कि इन दिनों को जाया ना करें शख्स इमाम ज़ाफ़िर शादी इमाम की खिदमत में हाजिर था और इमाम ने जब रजब के फजाइल बताए तो अफसोस करने लगा आखिरी तो हम अल्लाह क्या कर कहा अभी भी वक्त है जो आखिरी के दिन बज गए उसमें रोजे सोमान जो कि रसूल के सहाबी है रसूल खुदा के साथ कब्रिस्तान से गुजर रहे रसूल खुदा रुक गए चले फिर रुक गए गिरिया करने लगे। क्या हुआ यार अजाब नाजिल हो रहा था मैंने दुआ की वो अजाब खत्म हो गया फिर रसूल खुदा फरमाते अगर इन्होंने रजत का एक रोज़ा रखा होता और एक रात इबादत में गुजारी होती इनकी कबरों पे अजाब ना खुबिया महीने गुजर गया बगौल, मरहूम हूं अलामा अजहर जैनी साहब के कि कुछ लोग नाजों से पलते हैं और कुछ लोग न्याजों से पलते हैं हम तो न्याज हम तो रजब यानी न्याजें ऐसे ही है तो हम दूसरी से बोलते हैं भाई क्या करें सब कुछ न्याजों था तो अलग सिर्फ न्याजों के अलावा भी कोई और न्याज है जो रूह की न्याज है उसको भी तो देना वो भी तो चाहती है कि मैं भी कोई न्याज ले लू इस महीने में जब खुदा इस महीने में इतना कुछ दे रहा है निदा है निदाय आसमानी हर रात को रजा की निदा आती है।, है कोई जो खुदा की इबादत में खड़ा हो और रजब के लिए जो ज्यारत है कि कयामत वाले दिन बाकायदा अलग से पुकारा जाएगा नजर आ चुकी कहाँ है रजब वाले अलग से पुकारा जाएगा लेकिन सही हमारी तो में रजब कोई नहीं आया ऐसा अभी भी भारत वक्त है महत्म चंदे लें थोड़ी वादत कर लें थोड़ी कर लें। खुदा का अपना निजाम है खुदा ने इस महीने को किया, इतने सारे महीनों में से अपना नाम अपनी नस्बत पूरी जमीन पे हर खत्ता सारे सयारे सारे सितारे सब खुदा के हैं मगर उसने रुए जमीन पर एक जगह अपनी निस्बत दी कहा कि ये मेरा घर है खाना खावा बैतullah ये मेरा घर है को परोदाघाट बाकी में तेरी जमीन है नहीं है मेरी जमीन लेकिन निस्बत इसी की है अब क्यों है के खुदा का महीना खुदा का घर मैं उसको उतार दूंगा

खुदा की मर्जी जिसे उतारें और वो भी दरवाजे से नहीं भेजा वरना लोग बोलते उनके खानदान वालों के पास चाबियां थी चाबियां तो थी लेकिन नहीं दीवार शख्स होगी क्यामत तक भर नहीं पाओगे इसलिए ये जिक्र कभी खत्म नहीं होता उसकी वजह यह है कि खुदा चाहता है और जिसे खुदा चाहे उसे कोई रोक नहीं सकता बस ज्यादा मोहतरम हमारी जिम्मेदारी है कि हम इस ज़िक्र को जारी रखें